तो ये रहा बॉक्स। बॉक्स के अंदर अपने को मिला है यूज़र मैनुअल और पीवीसी केबल जो कि अटैच करने के बाद में कीबोर्ड चालू होता है। और इस सपोर्ट के लिए जो पैकेजिंग में काम आता है। ब्लैक देख सकते हो, इसके पीछे एक स्विच भी दिया हुआ है। ये रहा कीबोर्ड, इसके साथ में अपने लिए एक वायर, यूज़र मैनुअल, एक्स्ट्रा रेड कीज। अब इसके बाद भी टेस्टिंग करके बताता हूँ कंप्यूटर में लगा के।